अरे दादा रे दादा, कल को मुकेश अंबानी मरा जाते हैं तो मोदी जी इस बंदे को ही जेल में डलवाएंगे। दोस्तों, ये बंदा किसी भी कबाड़ को पिघलाकर नए नए तरीके से कुछ न कुछ बना देता है, जिसे देखकर मुकेश अंबानी बार बार सदमे में जा रहे हैं। दरअसल दोस्तों, ये बंदा दुनिया का बहुत बड़ा कलाकार होता है और एक दिन इस बंदे के पास मुकेश अंबानी आ जाते हैं और इस बंदे से एक सिल्वर के पॉलिथीन से एक चश्मा बनाने के लिए बोल देते हैं और ये बंदा सिल्वर की पॉलिथीन से एक चश्मा बनाने लगता है और देखते ही देखते कड़ी मेहनत के बाद 1 घंटे में एक चश्मा बनाकर तैयार कर देता है। पर उसे देखने से पहले एक तरफ पैसा रखा हो, एक तरफ तुम्हारा फैमिली, तो आप किसे पसंद करोगे? फैमिली को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और देखिए कितना शानदार और मजबूत चश्मा बनाकर तैयार कर दिया है ना दुनिया का सबसे बड़ा कलाकार।